يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال الله تعالى في موضع آخر، وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. وقال الله تعالى في موضع آخر، الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. هر قسم کی حمد و ثنا، بڑھائی، کبریائی، عزت و جلالت سبھی اسی اللہ وحدہ لا شریک کے لیے لائق و سزاوار ہے، جو ہم تمام انسانیت کا تنہا خالق، تنہا مالک اور مالک ارض و سما ہے. بعدہ درود و سلام و تمام انبیاء اکرام پر، خصوصاً میرے اور آپ کے جناب حبیب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر. حضرین جمعہ، خطبہ مسنونہ کے بعد دو مختلف سورتوں کی ایک ایک آیتوں کو تلاوت کیا گیا. جو سب سے پہلے آیت تلاوت کی گئی وہ سورہ زاریات کی آیت ہے. اس میں اللہ رب العالمین فرما رہا ہے، وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ، کہ ہم نے جن اور انسان کو پیدا کرنے کا مقصد صرف اور صرف اللہ رب العالمین کی عبادت ہے. دیکھیں حضرات، اس آیت میں اللہ رب العالمین نے انسان کی تمام زندگی کا مقصد ایک لمحے میں، ایک لفظ میں واضح کر دیا کہ انسان کو اس دنیا میں بھیجنے کا سب سے بڑا مقصد، تمام مقصدوں میں جو سب سے بڑا مقصد ہے، وہ اللہ رب العالمین کی عبادت ہے. وہ اللہ رب العالمین کے ساتھ کسی کو شریک نہ کرتے ہوئے، اللہ رب العالمین کو ایک جانتے ہوئے اپنی زندگی گزار کر اس دنیا سے چلے جائیں. اور سورہ ملک کی شروع کی ایک دوسری آیت تلاوت کی گئی، جس میں اللہ رب العالمین نے فرمایا، الذی خلق الموت والحیاۃ لیبلوکم ایکم احسن عملا، کہ ہم نے موت اور زندگی کو اس لئے پیدا کیا تاکہ تم لوگوں میں آزمائے کہ تم میں سب سے اچھا عمل کون کرتا ہے. دیکھیں حضرات، ایک آیت میں اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ پیدا کرنے کا مقصد عبادت ہے، ایک دوسری آیت میں
बयान किया कि मौत और जिंदगी को इसलिए पैदा किया ताकि हम लोगों में आजमाए। इबादत तो हर कोई इंसान करता है, लेकिन इबादत में वो इबादत जो सबसे अफजल इबादत, जो सबसे अच्छी इबादत, वो इबादत करना ये कमाल है। देखिए हजरात, आप बखूबी वाकिफ हैं कि जिन अयाम से हम गुजर रहे हैं वो अयाम हज के अयाम हैं। आपने पिछले जुमा में शेख मोहतरम की जुबानी हज से हासिल होने वाले दुरूस व अजबाब को सुना। आज हम इस जुमा के खुतबे के अंदर हज के ताल्लुक से, यानी ऐसे आमाल जिनको करने की वजह से हज और उमरे का सवाब मिलता है। देखिए हजरात, इबादत कई तरह की है। एक माली इबादत है, एक फैली इबादत है, कई तरह की इबादतें हैं। जो हज है वो माली इबादत है। ये इबादत सबके बस की बात नहीं है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जिन लोगों को माल जैसी दौलत से नवाजा वो हजरात इस इबादत को कर सकते हैं, लेकिन बाकी जो लोग हैं, जो मिस्कीन हैं, गुरबा हैं, उनके बस की बात नहीं है। अल्लाह की बस के आगे किसी की मर्जी नहीं चल सकती। अल्लाह रब्बुल आलमीन जिसे चाहता है उसी को इस दौलत से नवाजता है। लेकिन बाज लोगों की शिकायत ये होती है, बाज लोगों के जुबान और दिल ये कलमात निकालने पर मजबूर हो जाते हैं कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उन लोगों को माल दिया इसलिए वो सदका करते हैं, हमसे आगे बढ़ जाते हैं, हज जैसी इबादत करते हैं, उमरा जैसी इबादत करते हैं। लेकिन अल्लाह रब्बुल आलमीन ने नबी अलैहि सलातु वस्सलाम के जरिए हमें चंद अमाल ऐसे बताए हैं और ये भी बताया कि हमें एहसास कमतरी का शिकार नहीं होना चाहिए। एक मोमिन, एक मुसलमान ये होता है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन की रहमत से, अल्लाह रब्बुल आलमीन की कुदरत पर मायूस नहीं होता। हजरात ये बात याद रखिए कि ना उम्मीदी, अल्लाह रब्बुल आलमीन से ना उम्मीदी रखना, मायूस हो जाना, ये कुफर की अलामत है। आप दीन इस्लाम से खारिज हो सकते हैं। इसीलिए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जो तकदीर हम पर लिखी है उस पर राजी होकर इस जिंदगी को गुजारने की कोशिश कीजिए। देखिए हजरात, बात चल रही थी कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने नबी अलैहि सलातु वस्सलाम के जरिए चंद अमाल ऐसे बताएं जिनको कर कर हमें हज और उमरा जैसा सवाब पा सकते हैं। वो अमाल कोई बड़े अमाल नहीं है। इसीलिए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इंसान की जुबान से जो कलमात निकलते हैं कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उन्हें माल जैसी दौलत से नवाजा है, इस बात को ना निकालने की वजह से अल्लाह रब्बुल आलमीन ने नबी अलैहिस्सलाम के जरिए इन आमाल को बताया। हजरात एक बात को वाज़ह करना मुनासिब समझता हूँ। देखिए ये माल जहाँ अजीम नियामत है वहीं पर एक खसारा है। याद रखिए कल कयामत के दिन, कल आखिरत में अल्लाह रब्बुल आलमीन के सामने सबसे ज्यादा कोई शख्स जलील हो सकता है, रुसवा हो सकता है, खसारा उठा सकता है, तो वो है एक मालदार। इसलिए कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उनके सवालात में एक सवाल को इजाफा कर देगा। वो ये सवाल होगा कि मैंने तुझे माल दिया था, तूने उसे कहाँ कमाया, कहाँ खर्च किया। जो गरीब हैं, जो मिस्कीन हैं, जो लोग कहते इंसान हैं, जो हजरात हैं, वो इन तमाम चीजों से बच सकते हैं, अल्लाह रब्बुल आलमीन के इस सवाल से बच सकते हैं। देखिए हजरात, आइए जानते हैं वो कौन से आमाल है जिनकी वजह से हम हज और उमरे का सवाब पा सकते हैं। नबी अलैहि सलातु वसलाम ने फरमाया जो सबसे पहला अमल है वो अमल है फजर की नमाज बा जमात अदा करना। फजर की नमाज बा जमात अदा करना और अदा करने के बाद मस्जिद ही में ठहरना यहाँ तक के सूरज तुलू हो जाए, यहाँ तक के सूरज तुलू हो जाए उस वक्त तक मस्जिद ही में ठहरना। अनस बिन मालिक रजी अल्लाह तआला अन्हु बयान करते हैं कि नबी अलैहि सलातु वस्सलाम ने फरमाया मन सल्लल गदा फी जमाअह सुम्मा क़ाअद यज़कुरुल्लाह हत्ता तत्लअश शम्स, कि जो शख्स जमात के साथ नमाज अदा करता है, नमाज अदा करने के बाद सुम्मा क़ाअद यज़कुरुल्लाह अल्लाह रब्बुल आलमीन के जिक्र में बैठा रहता है यहां तक कि हत्ता तत्लअश शम्स, यहां तक कि सूरज तुलू हो जाए।
सूरज तुलू होते ही उसे क्या करना है कि अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया थुम्मा सल्ला रकअतैन, फिर वो दो रकात चाश की नमाज अदा कर ले, जो नफिल नमाज है उसको अदा कर ले। कानत लहू का अजरिन हज्जतिन व उमरतिन तामतन तामतन तामतन। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया जो शख्स जमात फजर की नमाज अदा करता है, नमाज अदा करने के बाद मुसलसल यहाँ तक के सूरज तुलू होने तक अल्लाह रब्बुल आलमीन की इबादत में, अल्लाह रब्बुल आलमीन से मुनाजात में, अल्लाह रब्बुल आलमीन की याद में लगा रहता है, यहाँ तक के सूरज तुलू होते ही दो रकात नमाज अदा करके जब मस्जिद से निकलता है तो नबी अलैहिस्सलाम ने कहा तामतन तामतन, ऐसे शख्स को अल्लाह रब्बुल आलमीन हज और उमरे के बराबर बराबर सवाब देता है। देखिए हजरात, यहां पर हमें गौर करने का मकाम है। यहां नबी अलैहिस्सलाम ने इतनी बड़ी इबादत की बात बताई है कि देखिए ये दीन रहमत है, ये दीन बड़ा आसान दीन है, इस पर अमल करना दूसरे मजाहिब के मुकाबले में ये दीन बड़ा आसान है। छोटे छोटे आमाल करके हम जन्नत पा सकते हैं, छोटे छोटे आमाल करके हज जैसा। हजरात सहाबा के जुबान में आया है, सहाबा ने अपनी जुबान से फरमाया कि अगर कोई शख्स हज कर जाए तो उसका सवाब यह है कि उसे जन्नत है। देखिए ऐसी नियामत, ऐसी इबादत जिसे अल्लाह रब्बुल आलमीन ने आधा घंटा एक घंटे के मौके पर हमें ये इबादत, जो मुसलसल हाजी जो लोग हज करने के लिए जाते हैं मुसलसल चार दिन पांच दिन जो मनासी के हज अदा करते हैं उनके लिए चार दिन लग जाते हैं, लेकिन हमारे लिए ये छोटी सी इबादत एक घंटे में हम करके अपने घर को निकल सकते हैं। हजरात इसीलिए जरूरी है कि फजर की नमाज की पाबंदी, फजर की नमाज की पाबंदी, आज हमारी मस्जिदों का जायजा लेकर देखें तो फजर की नमाजों में चार या पांच अहबाब से ज्यादा नहीं है। हजरात फजर की नमाज की पाबंदी कीजिए, फजर की नमाज की पाबंदी के साथ साथ इस सुन्नत नबविया को इख्तियार कीजिए। हजरात हजरत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के ताल्लुक से आता है कि उम्मुल मोमिनीन हजरत आयशा इस सुन्नत को कभी तर्क नहीं किया करती, इस सुन्नत को हमेशा अपनाया करती थी। इसीलिए हमें भी चाहिए कि मर्द हजरात मस्जिद में आए, जमात के साथ नमाज पढ़कर इस सुन्नत को अपना कर हज का सवाब पाए, और जो औरतें हैं खवातीन हैं वो अपने घर में नमाज पढ़कर इसी तरह का तरीका अपनाएं, इंशाल्लाह वो भी इसके अजर में बराबर शरीक होंगे। हजरात इसी तरह एक दूसरा अमल जो नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया वो ये है कि जमात से नमाज पढ़ने के लिए मस्जिद को निकलना, जमात से नमाज पढ़ने के लिए मस्जिद को निकलना, यहाँ तक के नफिल नमाज को पढ़ने के लिए भी मस्जिद को आना, ये भी नबी अलैहिस्सलाम की हदीस मुबारक है। हजरत उमामा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बयान करते हैं कि नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया मन मशा इला सलाति मक्तूबा बिल जमा फीही का हज्जतिन, जो शख्स नमाज पढ़ने के लिए निकलता है मस्जिद के लिए तो अल्लाह रब्बुल आलमीन जो शख्स मस्जिद के लिए निकला है उसके लिए एक हज का सवाब लिखता है, एक हज का सवाब लिखता है अल्लाह रब्बुल आलमीन। हजरात ये छोटे छोटे आमाल को अपना कर अपनी जिंदगियों का जायजा लेकर देखिए, हमारी जिंदगियों में जो खुशी होगी, जो हमारी जिंदगियों में मसर्रत होगी उसका क्या कहना। हजरात इसी तरह इसके आगे में अबू दाऊद की रिवायत में है कि जो शख्स नफिल नमाज के लिए भी मस्जिद के लिए आता है, ये नहीं कि घर में पढ़ता है, मस्जिद को आकर नफिल नमाज अदा करता है। यहाँ पर उलमा ने इस बात को इस्तदलाल किया है कि चाश की नमाज को मस्जिद में आकर दो रकात नमाज पढ़ता है तो उसके लिए भी हज का सवाब है। हजरात इसी तरह एक तीसरा अमल जो नबी अलैहिस्सलाम ने बयान किया वो ये है कि मस्जिदों में जो मजालिस होते हैं, जो दीनी मजालिस होते हैं उसमें शरीक होना। देखिए हजरात जो मस्जिद में जो बयानात होते हैं, जो खुतबात होते हैं, जो इस्तेमाआत होते हैं उनमें शरीक होना ये कोई मामूली बात नहीं है, ये कोई मामूली बात नहीं है। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मन गदा इला المسجد لا يريد الا ان يتعلم خيرا او يعلمه كان له كاجر حاجا تاما حجتا। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया जो शख्स
मस्जिद में इसलिए आता है कि दीन को हासिल करें, कुछ दीन की बात सीखें, कुरान और हदीस की तालीम हासिल करके अपनी जिंदगी को सुधार सकें। और इसी तरह अगर कोई शख्स मस्जिद को इस गर्ज से आता है कि मैं लोगों को कुछ तालीम दे सकूं, लोगों को मैं नमाज सिखा सकूं, कुरान और हदीस की तालीम दे सकूं, अगर कोई शख्स सीखने के लिए आए, सिखाने के लिए आए, तो नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया ऐसे शख्स के लिए भी अल्लाह रब्बुल आलमीन के यहाँ एक हज का सवाब है। अल्लाह रब्बुल आलमीन यहाँ ऐसे शख्स के लिए हज का सवाब लिख देता है। हजरात, गौर करने का मकाम है, गौर करने का मकाम है। हमारी मस्जिदों में सुबह शाम के दुरूस होते हैं, सुबह शाम के दुरूस जहाँ होते हैं वहाँ हमें एक सुनहरा मौका ये मिलता है कि जो चीज़ हमारी जहनों में नहीं है, जिन वजह से हम बचपन में दीन की तालीम हासिल नहीं कर सके, जो वजूहात की बिना पर हम दीन की तालीम को तर्क कर दिए, उन तालीमात को हम इमाम साहब की जुबानी सुनकर अपनी जिंदगियों को सुधार सकते हैं। हजरात, इसमें दो फायदे हैं। सबसे पहला फायदा तो यह है कि हम अपनी तरबियत कर सकते हैं, दूसरा फायदा यह है कि हमें सवाब, वो भी मामूली सवाब नहीं, हज और उमरे का सवाब। हजरात, इन मजालिस में जहाँ भी इल्मी मजालिस हो, ऐसी बात नहीं कि मस्जिद में ही जहाँ पर इल्मी बात हो, जहाँ इल्मी गुफ्तगू हो वहाँ पर ही ये सवाब है, लेकिन हजरात जहाँ दीनी तालीमात होती हैं वहाँ पर भी जाएं, आप दीन को सीखें, दीन की तालीमात को सीखें, वहाँ पर भी आप इस अजर को पा सकते हैं। हजरात, इसी तरह एक चौथा अमल जो हज और उमरे के बराबर है अमल के एतबार से, वो ये है कि नमाज के बाद के अज़कार, नमाज के बाद के जिक्र अज़कार। हजरात, आज का हमारा मुसलमान, आज का हमारा मोमिन सबसे बड़ा कोताही, सबसे बड़ी कोताही कोई अमल में करता है, इसी अमल में करता है। आज हम नमाज के लिए तो आते हैं, नमाज जमात के साथ अदा करते हैं, जैसे ही सलाम फिरते हैं फौरन हमारी ये तवज्जा होती है, ये हमारी मसरूफियत होती है कि हम रास्ता नापते हैं, हम मस्जिदों से निकलने की कोशिश करते हैं। हजरात, देखिए हमारे सहाबा का जज्बे इताअत, जज्बे इबादत देखिए। अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बयान करते हैं, एक मर्तबा चंद मिस्कीन लोग, गरीब लोग अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की खिदमत में हाजिर हुए, खिदमत में हाजिर होकर अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम से शिकायत करने लगे। अल्लाह के नबी, जो मालदार सहाबा हैं, जो मालदार लोग हैं, वो हमसे हर चीज में आगे बढ़ रहा है, नमाज में आगे बढ़ रहा है, रोजे में आगे बढ़ रहा है, इबादत में आगे बढ़ रहा है, और अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उन्हें माल दिया है और वो हज करते हैं, उमरा करते हैं, सदका करते हैं। अल्लाह के नबी, हम गरीब हैं, मिस्कीन हैं, तो नबी अलैहिस्सलाम ने सहाबा को तसल्ली दी, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने सहाबा को तसल्ली दी। तसल्ली देते हुए कहा, क्या मैं तुम लोगों को ऐसी बात ना बता दूं, एक ऐसा अमल ना बता दूं, एक ऐसी चीज ना बता दूं जिसको तुम करके उनके अमल में बराबर मुदावमत और मुकाबला कर सकते हो। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने उस मिस्कीन जमात को एक अमल सिखाया, वो ये है कि जो भी तुम अमल करते हो, जो भी मालदार सहाबा जो अमल करते हो उनके बराबर आप शरीक हो सकते हो। कब? जब आप नमाज के फौरन बाद, नमाज से फारिग होने के बाद 33 मरतबा सुभान अल्लाह का विर्द करो, 33 मरतबा अल्हम्दुलिल्लाह का विर्द करो, 33 मरतबा अल्लाहु अकबर का जब आप विर्द करोगे, अल्लाह रब्बुल आलमीन आपको एक हज और एक उमरे का सवाब देगा। हजरात, छोटा सा अमल, एक मिनट भी नहीं लगेगा कि हमें तस्बीह गिनने के लिए, एक मिनट नहीं लगेगा कि हमें अल्लाह अकबर सुभान अल्लाह कहने के लिए, अल्हम्दुलिल्लाह कहने के लिए। हजरात, इस अमल को हमें छोड़कर अगर हम तिजारत के लिए चले जाएं, अपनी मसरूफियत के लिए चले जाएं, तो हजरात इस छोटे से अमल की वजह से इतने बड़े सवाब से महरूम हो सकते हैं। इसीलिए जरूरी है कि जिक्र अज़कार को, हजरात सुबह शाम के जहाँ अज़कार हमारे लिए अहमियत के हामिल है, वहीं पर ये अज़कार भी, अल्लाह रब्बुल आलमीन की जब तस्बीह बयान होती है तो दिल में सुकून पैदा होता है। आज जो इंसानों में डिप्रेशन, आज जो इंसान मर्जी, कल्बी मर्जी का शिकार है, जो इंसान दिल की बीमारी का शिकार है, वो इसी उसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन के
अल्लाह रब्बुल आलमीन के जिक्र से इंसान गाफिल हो जाता है। अल्लाह रब्बुल आलमीन का जिक्र कीजिए, अपने दिल को देखिए, अपनी जिंदगी को देखिए, उसके बाद आपकी जिंदगियों में जो सुकून होगा, जो इत्मीनान होगा, वो कहीं पर नहीं होगा। इसी तरह एक अमल और नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने ये बयान किया कि जो हजरात रमजान में उमरा के लिए जाते हैं, तो नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने एक अंसारी औरत को कहा कि अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया फइजा जा रमजान फअतमिरु फइन उमरतन फीह तअदिलुक हज्जति। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि अगर कोई शख्स रमजानुल मुबारक में उमरा करता है तो उसने हज का सवाब पाया। जो हजरात रमजानुल मुबारक के महीने में उमरे के लिए जाते हैं तो ऐसे अशखास के लिए खुशखबरी है, ऐसे अशखास के लिए मसर्रत की बात है कि उनके लिए दो दो बातें, एक तो हज का सवाब और दूसरी हदीस में नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने एक औरत का सवाल का जवाब देते हुए फरमाया कि जो शख्स रमजानुल मुबारक के महीने में उमरा करता है तो शख्स नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के साथ उमरा किया। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम मौजूद नहीं है, इस दुनिया से जाकर 1400 साल हो गए, लेकिन हमें नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने बताया, ये तालीम दी कि अगर कोई शख्स रमजानुल मुबारक के महीने में उमरा के लिए जाता है तो अल्लाह रब्बुल आलमीन उसके यहाँ एक हज का सवाब भी लिखता है और मेरे साथ उमरा करने का सवाब। हजरात इसी तरह एक छठी चीज, एक सबसे बड़ी अहम चीज है, वालिदैन के साथ उसने सुलूक, वालिदैन के साथ तवाज़ो इंकिसारी। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने जहाँ कहीं भी अहमियत की बातें बताई हैं वहां पर वालिदैन का मकाम और मर्तबा बयान करने की हर तरह की कोशिश की है। यहाँ भी नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने जहाँ हज और उमरे का सवाब को बताया, यहाँ पर भी नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने वालिदैन के मकाम और मर्तबे को बयान करना नहीं भूला। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि वालिदैन के साथ हुस्ने सुलूक की वजह से भी हमें हज और उमरे का सवाब पा सकते हैं। एक शख्स नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के पास आया और कहने लगा, अल्लाह के नबी मैं जिहाद करना चाहता हूँ, मैं अल्लाह के रास्ते में निकल कर लड़ना चाहता हूँ। तो बताते हैं कि उसके अंदर वो सकत नहीं थी, उसके अंदर वो ताकत नहीं थी कि वो अल्लाह रब्बुल आलमीन की राह में निकले, जिहाद करे। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने उस शख्स को कहा, क्या तुम्हारे वालिदैन जिंदा हैं? क्या तुम्हारे वालिदैन जिंदा हैं? तो उसने कहा कि मेरी माँ जिंदा है, मेरी वालिदा जिंदा है, इस दुनिया में अभी बाहयात है। तो नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने कहा, जाओ तुम उनकी खिदमत में लग जाओ, जाओ उनके साथ एहसान सुलूक करने में लग जाओ, जाओ उनके साथ तवाज़ो इंकिसारी में लग जाओ। अल्लाह रब्बुल आलमीन तुम्हें उमरे का सवाब भी देगा, अल्लाह रब्बुल आलमीन तुम्हें जिहाद करने का भी सवाब देगा। अल्लाह अकबर। हज़रात जिहाद ये इस्लाम का सबसे बड़ा मर्तबा है। अगर कोई इंसान अल्लाह की राह में निकलता है, शहीद होता है, तो उसके लिए सवाल और जवाब ही नहीं है, फौरन जन्नती है। देखिए हजरत वालिदैन का मकाम और मर्तबा इस्लाम ने बहुत चीजों में उभारा। इसीलिए आज हमारी नौजवान नस्ल, हम जैसे नौजवान अपने वालिदैन की बहुत सारी नाफरमानी में लगे रहते हैं, हर तरह की नाफरमानी। हजरत अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान मजीद में दो जगह वालिदैन को उफ तक ना कहने का हमें हुक्म दिया है, वालिदैन को उफ तक ना कहने का हुक्म दिया है। उफ किसे कहते हैं? अरबी में उसे कहते हैं जो सबसे कम दर्जा, ऐसा लफ्ज। इस तरह से भी वालिदैन को ठुकराना, वालिदैन की नाफरमानी करना, इस तरह से भी मना फरमाया है। हजरात आज हम अपनी जिंदगियों का जायजा लेकर देखें, क्या हम वाकई में वालिदैन के मकाम और मर्तबे को जानते हैं? क्या वाकई हम वालिदैन के साथ एहसान और सुलूक का मामला कर रहे हैं? क्या वालिदैन का हक हम उन्हें अदा कर रहे हैं? क्या वालिदैन का मकाम हमें उन्हें दे रहे हैं? हजरात गौर करने का मकाम है, गौर करने का मकाम है। जब ये वालिदैन इस दुनिया से चले जाएंगे, रुखसत हो जाएंगे, जब हमें मालूम होगा कि वालिदैन क्या थे, वालिद क्या था, ये हमें उस वक्त मालूम होगा जब वो इस दुनिया से चले जाएंगे। हजरात इसी तरह एक सातवीं चीज, जो सातवां अमल जो नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया वो ये है कि मस्जिद कुबा में नमाज पढ़ना। जो हजरात
उम्रा के लिए जाते हैं, हज के लिए जाते हैं, तो नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने उन्हें एक तालीम दी कि वो जब भी मस्जिद नबवी की जियारत के लिए जाए तो ऐसे अशख़ास के लिए ज़रूरी है कि नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने हदीस में फरमाया कि तुम अच्छी तरह वजू करके मस्जिद कुबा में दो रकात नमाज नफिल नमाज अदा कर दो, अल्लाह रब्बुल आलमीन तुम्हें उम्रे का सवाब देगा। दो रकात नमाज पढ़ने की वजह से, वो भी मस्जिद में, मस्जिद कुबा में, अगर आप मस्जिद कुबा में उसकी जियारत के लिए जाकर वहां पर नमाज पढ़ लोगे तो आपके लिए एक उम्रे का सवाब अल्लाह रब्बुल आलमीन लिख देगा। जरा इसी तरह एक आखिरी चीज जो है वो है हाजी का सामान, यानी उसके सफर का सामान में उसकी मदद करना, उसके साथ जो उसके घर वाले हैं उनकी देखभाल करना। हजरात देखिए, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि जो शख्स हज के लिए जाता है, हज के लिए या उम्रा के लिए रवाना होता है, तो नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने कहा कि जो शख्स किसी मिस्कीन को खाना खिलाता है, किसी यतीम की किफालत करता है, किसी गरीब को खाना खिला दे, कोई रोजेदार है उसे इफ्तारी करा दे, कोई हज को जा रहा है उसके सफर सामान में उसकी मदद कर दे, कुछ रकम दे दे, तो अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने सिर्फ मदद करने की वजह से, इशार व हमदर्दी की वजह से नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने ये बताया कि जो वो अमल करने जा रहा है यानी रोजेदार है उसके रोजे का सवाब हमें मिलेगा, जितना उसे रोजे रखने का सवाब उसे हासिल हुआ है उसकी वजह से हमें भी, जो हमने उसे इफ्तारी कराई है उसकी वजह से उतना सवाब हमें भी हासिल होगा, जो हज के लिए जा रहा है उसे कितना सवाब हासिल होगा वो तमाम का सवाब हमें भी हासिल होगा, इसलिए कि हमने उसकी मदद की थी। अगर हमने किसी मिस्कीन को खाना खिलाया, किसी गरीब को खाना खिलाया, किसी मुसाफिर की मदद कर दी, तो उससे जो सवाब हासिल होगा वो भी हमें भी हासिल होगा। हजरात ये इस्लाम ऐसी ऐसी तालीमात हमने दिया है, देखिए छोटे छोटे अमल करने की वजह से अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जन्नत की बशारत सुना दी, छोटे छोटे अमल करने की वजह से जो जो इस्लाम की बुनियादी चीज है, हज करना ये अरकान है, ये इस्लाम में से शामिल है, अगर कोई इसको छोड़ दे तो वो काफिर है, दीन इस्लाम से खारिज हो जाएगा, इसीलिए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इन छोटी छोटी चीजों की वजह से हमें जन्नत जैसी नियामत को हासिल करने का मौका दिया। देखिए हजरात, पिछली उम्मतों में ये सआदतें ये नियामतें हासिल नहीं थी जो उम्मत मुहम्मदिया को हासिल हुई, छोटा अमल करके बड़ा सवाब लेकर जाइए। देखिए अगर कोई शख्स फर्ज नमाजों के बाद आयतल कुर्सी की तिलावत करता है तो ऐसे शख्स के लिए नबी अलैहिस्सलाम ने खुशखबरी दी कि उसके और मौत के दरमियान कोई चीज ही नहीं, यानी उसके और जन्नत के दरमियान कोई चीज ही नहीं है। अगर कोई शख्स हर फर्ज की नमाज के बाद आयतुल कुर्सी की तिलावत करता है तो नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि उसके और जन्नत के दरमियान कोई चीज नहीं, यानी वो मरते ही फौरन वो जन्नत का मुस्तहिक बन जाएगा, इसलिए सिर्फ आयतुल कुर्सी की तिलावत करने की वजह से। देखिए हजरात, इसी तरह नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया अगर कोई शख्स रमजान के रोजे रखने के बाद शव्वाल के मुकम्मल 6 रोजे रख लेता है तो उसे साल भर रोजे रखने का सवाब दिया जाएगा। छोटा अमल 6 दिन रोजा रखने की वजह से पूरे साल रोजा रखने का सवाब। हजरात ऐसे कई अमाल हैं, ऐसे कई अमाल हैं, ऐसे कई नेकियां हैं जिनको इंसान करके, जिनको इंसान करके कई तरह के अमाल को, कई तरह के नियामतों को पा सकता है। इसी तरह अल्लाह रब्बुल आलमीन के नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया अगर कोई सुबहानअल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह का विर्द करता है, अल्लाह अकबर का विर्द करता है तो अल्लाह रब्बुल आलमीन उसके दर्जात को बुलंद करता है। देखिए जुमा के दिन दुरूद शरीफ का एहतमाम करने की वजह से कल कयामत के दिन कयामत की हौलनाकियों से बचने के हमें कितना सुनहरा मौका दे रहा है, वो किस तरह से कि अगर हम रोजाना यानी जब भी हमारी जिंदगियों में जुमा का मौका है इस मौके पर हम नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर कसरत से जब दरूद भेजेंगे तो कल नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की सिफारिश के हम मुस्तहिक बन जाएंगे। हजरात नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की सिफारिश कोई मामूली इंसान की सिफारिश नहीं,
आज इस दुनिया में कोई हमारा बड़ा आदमी हमारी सिफारिश कर दे तो हमारी खुशी का क्या ठिकाना है। कल बरोज़े क़यामत एक इंसान दूसरे इंसान की मदद के लिए कतराएगा। एक बाप अपने बेटे की मदद नहीं कर सकता, एक माँ एक बेटी की मदद करने के लिए तैयार नहीं होगी, एक नेकी देने के लिए कोई तैयार नहीं होगा। ऐसे वक्त में नबी अलैहिस्सलाम की सिफारिश के हम मुस्तहिक हो सकते हैं, वो भी क्या है कि अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम पर दरूद भेजकर, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम पर दरूद का विर्द करके। हजरात, ये दरूद कोई मामूली बात नहीं है, दरूद शरीफ कोई मामूली बात नहीं है। इमाम इब्न अल-क़य्यिम रहिमहुल्लाह ने इसके 70 से ज़ायद फवाइद बयान किए हैं, अपनी किताब में 70 से ज़ायद दरूद शरीफ के फवाइद बयान किए हैं, कि उनमें से एक दो बयान करके मैं अपनी बात को ख़त्म करता हूँ। सबसे पहली बात जो इमाम इब्न अल-क़य्यिम रहिमहुल्लाह ने बयान की दरूद शरीफ की वजह से, कि इंसान की जिंदगियों में जो कमाई की बरकत नहीं है, जो इंसान की तिजारत में बरकत नहीं है, जो इंसान के माल में बरकत नहीं है, अगर कोई शख्स मुसलसल नबी अलैहिस्सलाम पर दरूद का विर्द करता है तो ऐसे शख्स के लिए अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम के दरूद की बरकत की वजह से उसके माल में उसकी तिजारत में बरकत होना शुरू हो जाती है। एक दूसरी चीज़ इब्न क़य्यिम रहिमहुल्लाह ने यह बताई कि जो इंसानों के दिलों में जो मर्जी बीमारी है, यानी कोई इलाज करने की जरूरत नहीं है उसे, एक जहन में तनाव होने की वजह से, डिप्रेशन की वजह से, एक बोझ की वजह से जो उसके दिल में जो तकलीफ हो रही है, अगर उन तकलीफों को दूर करना है, उन तकलीफों से अगर आप हल्का होना चाहते हैं, उससे नजात पाना चाहते हैं, तो नबी अलैहिस्सलाम पर कसरत से दरूद भेजा कीजिए। हज़रात, ये तमाम के तमाम जुमे के खुतबे का खुलासा ये है कि ये दीन दीने रहमत है, ये दीने इस्लाम इंसान को छोटे छोटे आमाल करने पर उभारता है, लेकिन उसका प्रॉफिट उसका अजर बहुत बड़ा है अल्लाह रब्बुल आलमीन के पास। आखिर में अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन हम तमाम को जो भी आमाल बताए गए हैं उन पर कमा हक़्क़हु अदा करने की तौफीक इनायत फरमाए। आमीन व आखिर दुआना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।